फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी अपने मोबाइल फ़ोन पे बात करते हैं, तो बात करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल में जो है ना फ़ोन पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं आती, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है? इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, ऐप्स पे टैप करना है, ठीक है? अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको इस पेज में नीचे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में ना ये स्टोरेज पे टैप करना है। अब देखिए अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपके कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने फोन को ना एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है? नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो ईयर स्पीकर होता है ना, ऊपर वाला ईयर स्पीकर जहां पर आप अपने फोन को कान पे लगा के सुनते हैं, तो ईयर स्पीकर आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी ईयर स्पीकर में जमा हो जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं आती है। तो आपको जो है ना ईयर स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो ईयर स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का ईयर स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगले काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करेंगे, तो आपका नीचे ये पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन से जो आवाज नहीं आती है ना ये कॉल के समय, तो ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, ठीक है? दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, तो इससे आपकी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी।